ये गोवा की बहुत सुंदर जगह है। ये सालगांव में है। ये गोवा का सुंदर फार्म हाउस है। यहाँ पर बहुत ही शांति है। बहुत दूर से टूरिस्ट इधर आते हैं मेडिटेशन करने के लिए, घूमने के लिए, पार्टीज करने के लिए। ये फार्म एकदम जंगल में अंदर की तरफ होता है और यहाँ पर लोग आना बहुत ही पसंद करते हैं।